हेलो गाइस, वेलकम बैक टू पीसी वाले यूट्यूब चैनल। एंड यूट्यूब पे कुछ वीडियोस में मेरे को लोगों ने कमेंट किया कि भाई किसी ने इंडिया में द वर्ज के लेवल का पीसी बिल्ड किया। तो मैंने कहा है ऐसा कब हो गया। तो फिर मैंने सोचा कि क्यों ना देखा जाए। तो उन्हीं में से किसी ने लिंक पोस्ट किया था इस वीडियो का। जैसे कि आप देख सकते हो, कोई चैनल है बी बॉम नाम का, इनके 1.7 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं। ठीक है, और इन्होंने एक पीसी बिल्ड किया है, पीसी बिल्डिंग ऑनलाइन वर्सेज ऑफलाइन। नाउ जो इन्होंने पीसी बिल्ड किया है उसका मेरे को ऑनलाइन और ऑफलाइन प्राइसिंग से कोई दिक्कत नहीं है। इन्होंने जिस प्राइस पे इनको पीसी कंपोनेंट्स मिले मुझे उससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन मुझे दिक्कत है इनके पीसी बिल्ड करने के तरीके से। और वो आपको भी होगी, अगर आप एक पीसी बिल्डिंग एंथुसियास्ट हो, आपको पीसी बिल्ड करना आता है या आपके पास एक पीसी है, तो आप जानते होंगे कि पीसी बिल्ड कैसे किया जाता है। और जरा इनका तरीका देखते हैं पीसी बिल्ड करने का। नाउ वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको दो चीजें क्लियर कर देता हूं। पहली चीज, ये वीडियो अगर बी बॉम जो भी ये चैनल है इनके, क्योंकि 1.7 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं, या तो ये लोग देख रहे हैं, इनके सब्सक्राइबर्स देख रहे हैं, या कोई और बंदा देख रहा है, तो प्लीज़ मेरे चैनल पे आके मेरे को सब्सक्राइब मत करो, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि लोग मुझे बोले कि सब्सक्राइब गेन करने के लिए तूने ये सब करा है। ठीक है। दूसरी चीज़, मैंने किसी का रोज इससे पहले चैनल पर नहीं किया है, तो ये मेरा रोज का धंधा नहीं है। पर ये क्रिंजी इतना है, मतलब इन लोगों ने इस एक नेक्स्ट लेवल का पीसी बिल्ड किया है। मतलब द वर्ज के पीसी बिल्ड डालने के बाद भी इन लोगों को होश नहीं आया कि कम्युनिटी में क्या चल रहा है, और उसके बाद भी इन्होंने ऐसा पीसी बिल्ड अपलोड किया है। तो और मैं नहीं चाहता था कि भाई ऐसे पीसी बिल्ड देख के इन 1.7 मिलियन सब्सक्राइबर में से 10 लोग भी अगर ये पीसी बिल्ड करने जाएं, या 10 लोग भी इनके रिकमेंडेशन पे ये पीसी बिल्ड करते हैं, इस टाइप का पीसी बिल्ड करते हैं, तो उन लोग का नुकसान ना हो। और मेरा चैनल पीसी कंपोनेंट्स और पीसी हार्डवेयर और गेमिंग रिलेटेड है, तो और इन लोग का मोबाइल चैनल है, मतलब जो मोबाइल के रिव्यू करते हैं, और इन लोगों ने पीसी के ऊपर वीडियो डाली है। ठीक है, तो मुझे नहीं लगता इनको बीच में घुसना चाहिए था पीसी मार्केट में बिना नॉलेज के, बट ये फिर घुस गए और इन्होंने कर दिया ये कांड। तो मैं नहीं चाहता था इसकी वजह से किसी का नुकसान हो। तो चलिए देखते हैं, रोज की शुरुआत करते हैं। और मैं इसको साइड में छोटा सा इसलिए प्ले कर रहा हूँ क्योंकि मैं कम्युनिटी गाइडलाइंस के अंदर रहना चाहता हूँ यूट्यूब की। और बी बॉम में से अगर कोई देख रहा है, तुम्हारी कोई जो ये मीडिया आउटलेट है बी बॉम, इनमें से कोई देख रहा है, तो भाई तुम्हारा जो भी ये रोस्ट है ये यूट्यूब की मीडिया, यूट्यूब की जो भी गाइडलाइंस है उनके अंदर आता है। तो प्लीज़ चिल मारो। तुम नीचे गाली वाला कमेंट लिख सकते हो, लेकिन बाकी सब कुछ तुम लोग नहीं कर सकते। ठीक है, तो इनका पीसी बिल्ड है। ओके, बकवास कर रहा है बंदा, बट वैसे इस बंदे की कोई गलती नहीं है इसमें, क्योंकि ये तो बस बोलने वाला चीज़ है। ठीक है, मतलब बोलने वाला बंदा है। ठीक है, तो processor to handle the intense workloads that our video team puts on their systems. I mean, these guys are editing 4K footage, making transitions on them, and so much more. So we decided सीपीयू चॉइस अच्छी है। इसने बोला, ये बंदा आगे बोलता है या बोलेगा कि इन लोग को जो है वो वीडियो एडिटिंग के लिए i9 चाहिए था, जो कि मैं समझ सकता हूँ। ठीक है, अच्छा सीपीयू है। वैसे तो मैं Ryzen 9 रिकमेंड करता 12 कोर वाला, बट ठीक है, इन लोग को i9 चाहिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मे बी इनकी कुछ रिक्वायरमेंट्स होगी। ये बंदा बोलता है कि इसको आफ्टर इफेक्ट्स में कुछ काम है। अब मैं आफ्टर इफेक्ट्स यूज़ नहीं करता, तो ठीक है, होगी ज़रूरत, कोई दिक्कत नहीं, मुझे सीपीयू से कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आगे बढ़ते हैं। ठीक है, मैं डायरेक्टली यहाँ पे आता हूँ। ओके, सो ये ROG Z390 मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वाओ, कूलर देख रहे हो, कूलर देख रहे हो इनका। सुनो जरा बंदा क्या बोलता है। we decided on using the Antec A40 Pro cooler, which comes with a blue LED in the fan. तुम एक i9 जो कि 50,000 का या 45,000 का सीपीयू है, उसके साथ तुम एक 1,500 रुपए का 1,600 रुपए का कूलर यूज कर रहे हो। वाओ, आई मीन। ए छोटू जी साहब। अरे यार, किसी को मेरे बंगले बेच के 3-4 एसी क्यों नहीं मंगा लेता? कितनी गर्मी है यार। एक काम करो, बी बॉम से अगर कोई देख रहा है बंदा, आप किसी कुरियर, आपके कोई कुरियर कंपनी लाइक ब्लू डार्ट, DTDC या फिर कोई और, अगर आपके फेडेक्स आपके ऑफिस के आसपास पड़ता है, तो प्लीज़ एक पिकअप शेड्यूल कराओ, मेरे को मेल ड्रॉप करो। मैं अपने घर का आपको एड्रेस भेजता हूँ मेल पे। प्लीज़ मेरे घर से एक AIO उठवा लो, मेरे पास फालतू पड़े हुए हैं। एक लिक्विड कूलर मेरे से ले लो, 280 mm का, 360 mm का, मैं तुम्हें दे दूंगा मुफ्त में। पर प्लीज़ यार, ये उल्टे काम मत करो यार। मतलब तुम i9 आई मीन, अगर तुम i9 को मल्टी कोर एनहेंसमेंट ऑन कर लेते हो अपने मदरबोर्ड में, और तुम इस कूलर के साथ चलाते हो, इंडिया में आप लोग जानते हो कितनी गर्मी होती है आजकल। तो चलो फिर भी सर्दी का मौसम है, तुम्हें लगता है ये कूलर i9 हैंडल करेगा? किस एंगल से लगता है ये i9 हैंडल करेगा ये कूलर? मतलब वो यूट्यूबर्स, वो बेवकूफ़ हैं, गेमर्स नेक्सस, हार्डवेयर अनबॉक्स, जो 280 mm के लिक्विड कूलर्स यूज़ कर रहे हैं। इवन अगर तुम एक 240 mm का भी लिक्विड कूलर i9 को, अगर तुम नॉर्मल 5 GHz पे ओवरक्लॉक करते हो ना ऑल कोर, तुम एक 240 mm का भी लिक्विड कूलर लगाते हो ना, तो वो भी कम से कम 80 से 90 डिग्री टच करेगा। ठीक है, इतना हॉट रन करता है i9। और ये लोग क्या लगाते हैं? 1,500 रुपये का कूलर।
यार प्लीज मैं दे दूंगा तुम लोग को मुफ्त में यार, मेरे को कोई पर तुम ये उल्टे काम मत करो यार, मेरे से ले जा लो, मैं भेजता हूँ ऊपर। इसमें क्या है, तुम ब्लू एलईडी में खुश हो रहे हो उसकी, मैं जो तुमको लिक्विड कूलर दूंगा उसके अंदर आरजीबी होगी, जितने भी पंखे होंगे सारे आरजीबी होंगे, जो एआईओ का ब्लॉक होगा उसके अंदर आरजीबी होगी, तो उसमें खुश होना और सॉफ्टवेयर से कंट्रोल करना उसको, ठीक है। लेकिन प्लीज यार ये उल्टे काम मत करो। देख रहे हो क्या लगा रखा है इन्होंने, A40 Pro, वाओ वाओ, i9 लगा रहे हैं बंदे, वो भी इस कूलर के साथ। और कितने सब्सक्राइबर हैं, 1.7 मिलियन। ना देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये देखो, देखा पंखा फैन का इस साइड है, कूलर का, और इस साइड कुछ भी नहीं है। एज फार एज आई नो, जहाँ तक मैंने आज तक एयर कूलर इंस्टॉल करे हैं, एयर कूलर में जो फैन होता है वो पुश कॉन्फ़िगरेशन में लगा होता है, यानी कि जो पंखा यहाँ है वो हवा को इस तरफ को, यानी नीचे की तरफ को पुश करेगा, ठीक है। इस पंखे को लगना था इस तरफ पे, यानी कि इन्होंने इसको उल्टा लगाया, इनको इसको राइट साइड को मतलब 180 डिग्री घुमा के लगाना था, इसने लगा दिया कूलर उल्टा। अब क्या होगा, ये जो पंखा है ये इस साइड से, जहां मेरा माउस का कर्सर है, ये असूस का जो तुम्हें ये लोगो दिख रहा है, इस साइड से हवा अंदर लेगा और पीछे से निकालेगा। अब इसमें क्या दिक्कत है, क्योंकि इस साइड पे कैबिनेट का अपना खुद का एग्जॉस्ट फैन होगा जो कि हवा इससे लेगा, तो एक तरीके से इनके बीच में एक एयर कॉन्फ्लिक्ट होगा। ये इन महाशय का दिमाग है एक एयर कूलर इंस्टॉल करने का। मतलब देख रहे हो क्या क्या नेक्स्ट लेवल की बकचोदी करी है, देख रहे हो। मतलब इस साइड से जो है वो तुम्हारा कैबिनेट का भी तो अपना एग्जॉस्ट होगा पीछे का, ठीक है। ये लोग करते हैं। मैं बोल रहा हूँ भाई लिक्विड कूलर लगा लो, लिक्विड कूलर लगा लो, मेरे से ले जा लो, तुमको कोई दिक्कत नहीं होगी उसको इंस्टॉल करने में। वो छोटा भी होता है, ईजी पड़ेगा तुमको इंस्टॉल करने में। क्या बोले यार। Next, we had to pick out Okay. the RAM. Now, apparently, the Core i9-9900K supports up to 2666 MHz RAM, but we decided on using 16 gigs of the G-Skill Flare X 3200 MHz RAM because we already had these lying पहली around. बात तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जी हाँ, वो तुम्हें नेटिव सपोर्ट मिलेगा प्रोसेसर का 2666 मेगाहर्ट्ज की रैम का, बट इसका मतलब ये नहीं है कि कोर i9 पे ये 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम नहीं चलेंगी। कोर i9 पे वर्ल्ड रिकॉर्ड बने हैं अप टू 6 गीगाहर्ट्ज की रैम के। इसका मतलब ये नहीं है कि i9 पे जो है वो 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम नहीं चलेगी, वो नेटिव सपोर्ट है 2666। ये क्या है कि मतलब कि तुम जो है 3200 मेगाहर्ट्ज की यूज करना, आगे जाके एंड में देखने बंदा बोलता है कि तुम जो है वो रैम में चिप आउट कर सकते हो। मतलब रैम मैन्युफैक्चरर्स बेवकूफ़ हैं जो 3200 मेगाहर्ट्ज, 3400, 3600, 4000 मेगाहर्ट्ज की रैम बना रहे हैं। कुछ भी मतलब बकैती पेल रहे हैं। XMP ऑन करेगा ना भाई मदरबोर्ड में, चलेगा 3200 मेगाहर्ट्ज पे, कुछ भी मतलब। Didn't have to buy it. Anyway, online this RAM is available at बंदा पहले स्लॉट में डाल रहा है रैम। देखो ये होती है नेक्स्ट लेवल की बकैती। मतलब बंदा पहले स्लॉट में रैम डाल रहा है। मैं तुम्हें एक कहावत दिखाता हूँ, मेरे पास एक कहावत थी जो कि बहुत पुराने समय से चलती हुई आ रही है। ये रही कहावत, देखो तुम, ये कहावत क्या कहती है। कहावत कहती है रोजेज आर रेड एंड वायलेट्स आर ब्लू, इंसर्ट योर रैम इन स्लॉट्स 4 and 2। ये बंदा कहाँ इंस्टॉल कर रहा है ज़रा आप देख सकते हैं, फर्स्ट स्लॉट में 4 and 2, सेकेंड एंड फोर्थ, मतलब सेकेंड स्लॉट एंड फोर्थ स्लॉट में। ऐसा क्यों है, क्योंकि ऐसा मदरबोर्ड मैन्युफैक्चरर्स बोलते हैं। तुम चाहो तो ये असूस की जो मदरबोर्ड ये यूज कर रहा है ना बंदा, उसी की वेबसाइट पे देखो, मदरबोर्ड पे, इवन मदरबोर्ड पे लिखा हुआ है कि पहली जो 2 रैम स्लॉट हैं वो सेकंड और फोर्थ स्लॉट में लगानी है। लेकिन नहीं, हम तो भैया अनाड़ी हैं, हम तो भाई पहले और तीसरे में लगाएंगे। was priced at 42 ton of footage. So of course we need a fast storage in large quantities. That's why we chose to go with a 1 TB SSD for the build. This is the Crucial BX500 960 GB SSD. ये बंदा 1 टेराबाइट की SSD को बोल रहा है बहुत बढ़िया। इसने इसमें कोई हार्ड ड्राइव ऐड नहीं करी, कुछ नहीं करी, और बंदा बोलता है एडिटिंग के लिए। एडिटिंग भाई तेरी 1 टेराबाइट से हो जाएगी, क्या पता इन लोग की वीडियो बन जाती हो 1 टेराबाइट में। पर मेरे पास तो कम से कम 7.5 8 टेराबाइट स्टोरेज है, और मेरे को वो भी कम पड़ती है, और मुझे अभी 2 टेराबाइट की हार्ड ड्राइव और लेनी पड़ेगी। ये बंदा 1 टेराबाइट में खुश है, वो भी एक SATA SSD ले रहा है, वाह, और बोलता है फास्ट स्टोरेज। i9 के साथ SATA SSD लगा रहा है। कोई दिक्कत नहीं, तुम्हारी प्रॉब्लम है। मैं तो अगर होता तो मैं रिकमेंड करता इंटेल की 660p, जो कि मात्र 3000 रुपये और कॉस्ट करती, बट तुम्हें 1 टेराबाइट मिलता, लेकिन इससे फास्ट मिलता। पर छोड़ो, कोई बात नहीं, चलो ठीक है। ग्राफिक कार्ड तुम 1070 यूज़ कर रहे हो, अब ये देखो ग्राफिक कार्ड कहाँ लगा रहा है बंदा, देखो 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 देखो। 360 याओ, भाई एक स्लॉट और नीचे लगा लेता, नहीं और नीचे लगा लेता, कुछ भी मतलब यार। मतलब ऊपर पे जो 16x स्लॉट दे रखा है वो सजाने के लिए दे रखा है, या वो दिखाने के लिए दे रखा है कि मेरे मदरबोर्ड में ऊपर पे 16x का स्लॉट है, या कूल लगता है, सेक्सी लगता है तुमको ऊपर 16x का स्लॉट से खाली छोड़ना। अब जो तुम्हारा जिस स्लॉट में इसने लगाया वो 8x स्लॉट है। इवन दो 1070 या जैसा कोई ग्राफिक्स कार्ड जो है वो बैंडविड्थ लिमिटेड नहीं पड़ेगा, उसको कोई बैंडविड्थ की लिमिटेशन नहीं पड़ेगी, बट 8x स्लॉट में क्यों लगा रहे हैं मेरे भाई।
अब इसकी वजह से जो है वो ये जो 16x वाला है ये भी 8x हो गया और ये भी 8x हो गया, जबकि तुम्हें ग्राफिक कार्ड यहाँ लगाना था फुल 16x बैंडविड्थ के लिए। इवन दो ये वीक ग्राफिक कार्ड लगा रहा है, बट स्टिल क्यों लगा रहे हो 8x में जब 16x दे रखा है वहाँ पे? तो कोई रीज़न, कोई जेन्युइन तो कि तुम्हारा कैबिनेट में कोई प्रॉब्लम है, या फिर तुम्हें कुछ लुक्स चाहिए, या तुम्हें कुछ यहाँ पे कोई हाई स्पीड NVMe कोई रेड कार्ड लगाना है, क्या कर रहे हैं तुम्हें यहाँ पे? मतलब 4-5 NVMe SSDs लगानी है एक साथ किसी राइजर कार्ड में, कुछ रीज़न तो होगा नहीं, बस सेक्सी लग रहा था हमने सेकंड स्लॉट में लगा दिया। फर्स्ट स्लॉट तो भाई ऐसे ही है, कंपनी वाले बोलते रहे कि फर्स्ट स्लॉट में लगाए, हम तो नहीं लगाएंगे। ओके देखो, मदरबोर्ड बंदे ने सही चुना है, असूस बहुत बढ़िया ब्रांड है, पर मुझे दुख इस बात का है कि असूस इतना बढ़िया ब्रांड हो के भी असूस का मदरबोर्ड इस वीडियो में आ गया यार। मतलब इतनी गंदी वीडियो में असूस के मदरबोर्ड को आना पड़ा। छः मतलब ये मदरबोर्ड भी एक पल के लिए रो रहा होगा कि मैं किस वीडियो में आ गया और किन लोगों ने मुझे यूज़ कर लिया। ROG Strix Z390E which supports LGA 1511 LGA sockets. 1511 सुन रहे हो बंदे की बात? LGA 1151 को इसने LGA 1511 बना दिया, समझ रहे हो? इसने इंटेल में पिंस बढ़ा दी, ठीक है, नाइस। 400 पिंस बढ़ाई हैं बंदे ने, इंटेल को बताना पड़ेगा। देख रहे हो, यही चीज़ मैं बोल रहा था, ये देख रहे हो, ये रुको, ये देखो, ये इस कैबिनेट के पीछे का पंखा और ये इस कूलर का पंखा, ये स्मार्ट चॉइस है बंदों की, बहुत स्मार्ट लोग हैं ये, कुछ ज़्यादा ही इनका दिमाग चलता है, ठीक है। ये देखो पावर सप्लाई क्या यूज़ करते हैं, कॉर्सेर की VS650। अभी i9 पे तुम VS650 यूज़ कर रहे हो, कल के दिन पावर सप्लाई जल गई, कुछ हो गया, फिर ये यही लोग ऐसे होते हैं जो फिर रेडिट में पोस्ट करते हैं कि भाई देखो हमारी कॉर्सेर की VS सीरीज़ बहुत बेकार है क्योंकि वो जल गई। अबे तुम i9 के साथ VS सीरीज़ लगाओगे तो जलेगा नहीं क्या? कॉर्सेर की HX सीरीज़ है, TX सीरीज़ है, CX सीरीज़ है, कोई ढंग की पावर सप्लाई यूज़ कर लो, मेरे घर से उठा लो यार, मैं दे दूंगा कोई अच्छी पावर सप्लाई। यार क्या यूज़ कर रहे हो VS650? VS सीरीज़ सिर्फ बजट लोगों के लिए। तुम Ryzen 3 पे बिल्ड कर रहे हो, तुम APU बिल्ड कर रहे हो, कॉर्सेर VS450 ठीक है, तुम एक i9 का बिल्ड कर रहे हो, CX, TM, इनका TX सीरीज, HX सीरीज, ये सीरीज हैं, इन सीरीज की तरफ जाओ। ये क्या पावर सप्लाई यूज कर रहे हो यार? मतलब इन जैसे लोगों के चक्कर मैं इन्हीं की वीडियो का एक रेडिट पे पोस्ट देख रहा था जिसमें लोगों ने लिखा हुआ था कमेंट में कि इंडियन यूट्यूबर जो होते हैं वो बेवकूफ़ होते हैं, इसीलिए वो फॉरेन यूट्यूबर्स की वीडियो देखते हैं। मतलब ये लोग हगते हैं अपने चैनल्स पे पीसी बिल्ड के नाम पे, ठीक है, क्योंकि आजकल पीसी कंपोनेंट्स की ट्रेंडिंग पे चल रहा होगा, या फिर इनको कोई मोबाइल कंपनी मोबाइल दे नहीं रही होगी रिव्यू के लिए, पता नहीं, मुझे नहीं पता इनका क्या सीन चल रहा है, मैं इनको फॉलो नहीं करता, ठीक है। लेकिन जब इनको पीसी के बारे में नहीं पता तो ये लोग क्यों इस चीज़ के ऊपर अपलोड कर रहे हैं अपना कंटेंट? मुझे तो ये चीज़ इसमें मतलब समझ में नहीं आ रहा है फिलहाल के लिए। VS650 फॉर लाइक एक ये कम से कम i9 और 1070 कोई सस्ते कार्ड नहीं है या फिर कोई सस्ता प्रोसेसर नहीं है वो, उसके साथ ये VS650 यूज़ कर रहे हैं और फिर लोग बोलेंगे कि इंडियन क्रिएटर्स खराब है। मतलब इनके चक्कर में पूरी इंडस्ट्री का नाम डूबता है। मतलब ये लोग हैं ये। फिर भी आगे बढ़ते हैं। वाओ, कैबिनेट्स देख रहे हो बंदे का? एक तो पहले बात इसने टट्टी सा वो एयर कूलर लगाया है, मेरी एनटेक के लिए कोई बुरी दुश्मनी नहीं है, बट वो जो स्पेसिफिक कूलर है वो इस CPU के लिए टट्टी है। अगर तुम उसे किसी Ryzen 3 1200 या किसी APU पे लगाते तो चल जाता, i9 पे वो कूलर टट्टी है। और इन्होंने कैबिनेट कौन सा चुना है जिसके अंदर लिटरली जीरो एयर फ्लो है। हाँ तो थोड़े से मैश तुम्हें साइड पे दिख रहा होगा, बट पूरा फ्रंट ब्लॉक्ड है, कोई एयर फ्लो नहीं। और एयर फ्लो अगर होता भी तो एयर फ्लो यूज नहीं हो पाता, क्योंकि पंखा तो इन्होंने पीछे की साइड लगाया है कूलर का, क्योंकि ये लोग स्मार्ट लोग हैं, कुछ ज़्यादा इनका दिमाग चलता है। अच्छा कूलर है, अच्छा कैबिनेट है, क्यों? और बंदा ओवर स्मार्ट है। अभी देखना भी क्या बोलता है बंदा, डायलॉग सुनना बंदे का। To enclose all of this hardware in, and we had the Gigabyte Aorus वाओ, AC क्या 300. गीगाबाइट? क्या, रुक जाओ, क्या बोला इसने? गीगाबाइट? We do need a case to enclose all of this hardware in, and we had the Gigabyte एओरस, Aorus AC ओके ठीक है, नया नाम है एओरस, मैं तो औरस बोलता था, ठीक है कोई बात नहीं। 300 watt case in our office already. So क्या we didn't क्या need to क्या? the Gigabyte Aorus AC 300 watt case. 300 वॉट केस? अबे पावर सप्लाई ये केस है? अबे 300 वॉट केस? ओ भाई नेक्स्ट लेवल शिट। ओ भाई 300 वॉट, वाह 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 वाह, लगता है केस नहीं पावर सप्लाई है। मैं भी खरीदूंगा इसको, 300 वॉट की पावर सप्लाई, जो कि कैबिनेट कम पावर सप्लाई है। वाह 300 वॉट, फिर से सुनेंगे एक बार, रुको फिर से सुनेंगे। Close all of this hardware in, and we had the Gigabyte Aorus AC 300 watt case in वाह our office. 300 वॉट केस, ऑसम ऑसम, मजा आ गया। स्मार्ट लोग भाई, तुम लोग का बी बॉम्ब भाई, तुम लोग का जो भी मीडिया आउटलेट है, मैं
मुझे नहीं पता, लेकिन जो भी तुम्हारा स्क्रिप्ट राइटर है, जो भी तुम्हारी स्क्रिप्ट लिखता है, ठीक है, उसका मेरे को कॉन्टैक्ट देना यार, मैं दे दूंगा तुम लोग को अच्छी सी स्क्रिप्ट बना के। पर यार ये उल्टी सीधी चीज़ें मत करो यार। मतलब ये बेचारा जो बंदा है, बेचारे के कितने लोग इसको गालियाँ लिख रहे होंगे, बट इस बेचारे की कोई गलती नहीं है कि ये बेचारा तो जो कागज़ मिला, जो भी स्क्रिप्ट मिली वो बोल रहा है सामने, लेकिन वो जो असली में बेवकूफ़ स्क्रिप्ट राइटर है, या फिर जो भी वो बेवकूफ़ जिसने भी ये कंटेंट तैयार किया है वो बेवकूफ़ है, उसके चक्कर में बेचारे सबका वो हो रहा है। पर चलो कोई बात नहीं, फिर से जाते हैं। However, the good thing about checking for cases offline is that there are a lot of more affordable वाह, options वैसे ये लोग एक बेकार सा केस यूज कर रहे हैं, अब ये बोलता है और अफोर्डेबल वर्जन के केस लो। नाइस नाइस। available offline. I mean, I was able to find perfectly good cases for 1,000 or 2,000 rupees. परफेक्टली गुड केसेस फॉर 1,000-2,000 रुपीज। वाओ भाई, मैं तो बेवकूफ़ हूँ, मैं तो 10,000 का कैबिनेट यूज़ कर रहा हूँ, मैं तो बेवकूफ़ हूँ, है ना। मेरे पास जो 12,000 के कैबिनेट्स रखे हुए हैं वो तो बेवकूफ़ हैं। जो तुम्हारे बड़े बड़े ब्रांड्स हैं, ठीक है, जो तुम्हारे 10-10, 20-20 हज़ार के कैबिनेट्स बनाते हैं, जिनके अंदर तुम्हें अच्छी बिल्ड क्वालिटी मिलती है, अच्छे मटीरियल्स मिलते हैं, स्टील, एल्यूमिनियम, कार्बन फाइबर, तुम्हें कहीं कहीं पर ग्लास फ्रंट मिलता है, टेम्पर्ड ग्लास मिलता है, तुम्हें RGB देखने को मिलती है, तुम्हें एक ब्रांड रिलायबिलिटी मिलती है, ब्रांड वारंटी मिलती है, वो सब गया तेल लेने। बस हमको क्या चाहिए, 1,000 रुपये कैबिनेट चाहिए। तो जितने भी ब्रांड्स जो कैबिनेट बनाते हैं, अगर उनमें से कोई ये वीडियो देख रहा है, भाई तुम लोग कैबिनेट बनाना बंद करो, सिर्फ 1,000-2,000 के कैबिनेट्स बनाओ, क्योंकि ये बंदा बोलता है क्योंकि वही i9 के साथ बिकते हैं। i9 लेने वाले लोग 1,000-2,000 कैबिनेट्स लेते हैं। स्मार्ट बंदा, स्मार्ट its चॉइस। place. So yeah, you should definitely check for cases offline because you can do some ridiculous cost cutting here. वाओ, कॉस्ट कटिंग केस में करनी है इसको, कॉस्ट कटिंग। जहाँ पे ओ नशेड़ी लग रहा है, देखो यहाँ पे कितना बड़ा लगा, गांजा फूका बंदे ने, देखो। छोड़ो, पर कोई बात नहीं, मैंने गलत टाइम पे वीडियो पॉज करी। जो भी है, केस तुम्हारा बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तुम्हारा केबल मैनेजमेंट केस करता है, तुम्हारी जो भी तुम एक्स्ट्रा केबल्स अपनी हाइड करते हो, जो तुम्हारी पावर सप्लाई श्राउड ये सब है, वो तुम्हारा केस करता है। एक बेकार केस में तुम्हारे जो मदरबोर्ड के पीछे के कॉन्टैक्ट्स हैं वो शॉर्ट हो सकते हैं, तुम्हारे वो मदरबोर्ड शॉर्ट हो सकता है, तुम्हारा मदरबोर्ड में हो सकता है तुम्हारे कुछ कंपैटिबिलिटी इशूज आ जाएं, स्टैंड ऑफ ढंग से लाइंड अप ना हो, तुम्हें एयर फ्लो का इशू आ सकता है। बढ़िया केस में तुम्हें लोग टेम्पर्ड ग्लास, अच्छे क्वालिटी के स्टील से या एल्यूमिनियम, जिस भी मटेरियल को वो यूज़ कर रहे हैं, वो तुम्हें अच्छी क्वालिटी का यूज़ किया हुआ मिलेगा। ये होता है एक बेटर केस का मतलब। तुम्हें उसमें 360 mm की उसके अंदर तुम्हें AIO कंपैटिबिलिटी, तुम्हें ऊंचे ऊंचे टावर कूलर्स की कंपैटिबिलिटी, ये सब देखने को मिलती है। इसलिए हम केस के एक्स्ट्रा पैसे देते हैं, इसलिए नहीं कि भाई अपने सामान को बस अंदर ठूस देना है, कुछ भी मतलब। Cabinet ये for the देखो, PC, affordable cabinet and by चाहिए। choosing a 2666 megahertz RAM. 2660 भाई तुझे बोल चुका हूँ मैं, 2666 मेगाहर्ट्ज सिर्फ नेटिव सपोर्ट है। चलाने को तू 4000 मेगाहर्ट्ज 5000 मेगाहर्ट्ज की भी रैम चला सकता है, अगर तेरा मदरबोर्ड और तेरा CPU का इंटीग्रेटेड मेमोरी कंट्रोलर पावरफुल है तो। ठीक है, 2666 का मतलब ये नहीं कि तुमको 2666 मेगाहर्ट्ज ही लेनी है, वो कंपलसरी नहीं है। जाके अपने मदरबोर्ड के बायोस में जाके XMP ऑन कर, तेरा 3200 मेगाहर्ट्ज पे चलेगा। पता नहीं यार कहाँ कहाँ से, कौन है ये 1.7 मिलियन लोग, कौन है? यही होता है मतलब। यार तुम क्यों चुपचाप जाके मोबाइल के पीछे का डब्बे के स्पेक्स पढ़ो ना यार, तुम लोग जो काम करते हो, क्यों तुम इसमें वो कर रहे हो, उंगली कर रहे हो। आई मीन लाइक इनके चक्कर में अगर इस 1.7 मिलियंस में से कोई 17,000 लोग भी या 1700 लोग भी या 17 लोग भी अगर PC बिल्ड कर लेते हैं और ये कंपोनेंट्स यूज़ करते हैं एडिटिंग के लिए, फिर तो हो गया कल्याण। और फिर वही लोग जाके रेडिट पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे पोस्ट करेंगे कॉर्सर को टैग मार के कि हमारी पावर सप्लाई फूक गई, ठीक है, असूस को टैग मार के कि हमारा रैम जो है वो ढंग से चल नहीं रही, इंटेल को टैग मार के कि भैया देखो हमारा तो CPU जो है बहुत हॉट रन कर रहा है, ठीक है। यही लोग उल्टे सीधे काम करते हैं। तो तुम लोगों का क्या थॉट्स हैं इसके अंदर? और क्या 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 वो चीज़ तो मैं सुनना ही भूल गया, 300 वॉट का कैबिनेट। भाई जब 300 वॉट तेरा कैबिनेट दे रहा है तो पावर सप्लाई लेने की क्या जरूरत है? सीधा कैबिनेट से पावर ले लेना भाई, कैबिनेट थोड़ी है वो, पावर सप्लाई है वो तो 300 वॉट का। वाओ नाइस। अच्छा इन लोगों ने वर्ड्स की तरह कम से कम थर्मल पेस्ट एप्लीकेशन में तो टट्टी नहीं करी। मतलब लिटरली इतनी बड़ी लाइनस ने उसके ऊपर रोस्ट करा, उसके ऊपर गेमर्स नेक्सस और कितने सारे बिट की इतनी बड़ी कंट्रोवर्सी हुई। मतलब वो सब के बाद भी इन लोगों ने क्या वर्ड्स की वीडियो नहीं देखी? कहाँ सो रहे थे ये लोग? और दूसरी चीज़, ये तो कुछ भी नहीं, इनके तो अभी के लिए जब मैं वीडियो देख रहा हूँ 2 नवंबर यानी आज ही, जो मेरे ख्याल से नहीं कल, आज 3 नवंबर है, कल ये इन्होंने वीडियो अपलोड करी। इनके सिर्फ 82,000 व्यूज़ हैं, सिर्फ 82 नहीं, वैसे 82 बहुत होते हैं, बट एक ये महारथी हैं, ये देखो, ये कोई धनंजय भोसले करके बंदा है 430 के, इनका तो और नेक्स्ट लेवल एपिक PC बिल्ड है। इस बंदे ने तो और इनसे भी बुरी तरीके से हगा है PC बिल्ड करने में, मतलब हग दिए पूरी वीडियो में। और इस बंदे को मैंने अच्छे से अच्छी लैंग्वेज में कमेंट भी करा था कि ऐसा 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 करना है, लेकिन कोई इम्प्रूवमेंट नहीं।
ये महारथी लोग हैं, मतलब ऐसे लोग हैं। और फिर तुम रेडिट पे जाओगे ना, रेडिट पे r/इंडियन गेमिंग करके थ्रेड पे जाओगे, वहां तुम्हें लोग बोलेंगे जो बोलेंगे कि इंडियन क्रिएटर्स जो है वो हगते हैं, लिटरली हग रहे हैं इंडियन क्रिएटर्स, ये देखो, इसीलिए वो इंग्लिश यूट्यूबर्स की वीडियो देखते हैं। ये देखो, कुछ भी मिल रहा है हग दे रहे हैं बस। इंटरनेट पे, इंटरनेट है भाई, हम कुछ भी डाल सकते हैं, क्या दिक्कत है, फ्री है यूट्यूब पे तो वीडियो डालना। और लोग इनको अंधों की तरह वो भी कर रहे हैं। मुझे लगता है ये 200 लोग समझदार हैं और ये 6.3 के जो है सारे बेवकूफ़ हैं। मुझे नहीं लगता कि मुझे नहीं पता मेरे कितने डिसलाइक्स आते हैं, क्या आते हैं, बट ये हार्श चीज़ है, ठीक है। तुम मुझे बता दो अगर तुम्हें पीसी बिल्ड के बारे में ज़रा भी नॉलेज है तो, कि क्या मैंने कुछ गलत बोला। और जिनको नॉलेज नहीं है, खाली फैन बॉयज़ के चक्कर में आ गई कि हाँ मैं बी बॉम का सब्सक्राइबर हूँ और मैं यहाँ नीचे गाली लिखूंगा, तो लिख भाई। और अगर तू जो है वो बी बॉम से खुद है, और अगर तू स्क्रिप्ट राइटर है, या तू इस वीडियो में बोलने वाला बंदा है, या कुछ बैकग्राउंड में काम करने वाला बंदा है, तो तू भी गाली लिख ले भाई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन कम से कम तुम लोग के पास कुछ अपना एक ऐसा बंदा हायर कर लो जिसको एटलीस्ट थोड़ी बहुत नॉलेज हो पीसी बिल्ड करने के बारे में। अब्दुल राशिद को तुमसे ज़्यादा अच्छी नॉलेज है। आई मीन यार, क्या है मतलब, कुछ भी हक रखा है यार। चलो यार, कोई बात नहीं, धन्यवाद, बाय, टेक केयर गाइस।